इंस्टाग्राम के बदकिस्मत लोग। नंबर 1, देखो भाई हमारा पूरे 1 साल बाद घर आया होता है और अपनी बीवी को सरप्राइज देने की सोचता है। बताओ कौन? सब्जी वाला। नंबर 2, अब चोर इस भाई का मोबाइल चोरी करके भाग रहे होते हैं। तभी पीछे से एक और भाई अपनी बाइक लेकर आता है, जिसकी बाइक पर बैठकर ये लोग उसका पीछा करने लगते हैं। लेकिन जैसे ही ये वहाँ पहुँचते हैं तो भाई बोलता है, थैंक्स भैया। क्या? अरे वो हम 4 लोग थे ना, तो एक गाड़ी पे आ नहीं रहे थे। नंबर 3, जब ये भाई सब्जी लेने मार्केट जा रहा था तो उसकी बीवी ने बोला, आप ना एक काम करो, 1 kg पोटैटो ले आना। लेकिन हमारे भाई ने बोला, जब भी मार्केट जाता हूँ 1 किलो पोटैटो लेकर आओ। आज मैं अपनी मर्जी की सब्जी लेकर आऊंगा। अच्छा तो क्या सब्जी लेकर आओगे? मैं लेकर आऊंगा 1 किलो आलू।